वैसे तो हमारी धरती रोमांचित और रहस्यमयी चीजों का भंडार रही है। इन्हीं में से कुछ चीजों के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। क्या आपको पता है हमारी धरती पर ऐसे भी पेड़ पौधे हैं जिनकी शक्ल इंसानों से मिलती है। इतना ही नहीं, जब इन्हें चोट पहुंचाई जाती है या उखाड़ा जाता है तो बच्चों के रोने की आवाजें निकालते हैं। आजकल आप अलग अलग तरह की साइकिल देखते रहते हैं, जिसे कोई शौक के लिए यूज करता है तो कोई एक्सरसाइज के लिए। पर क्या आपने दुनिया की पहली साइकिल को देखा है? क्या आपने कभी सोचा है कि दूध को गर्म करने पर ओवरफ्लो क्यों हो जाता है, जबकि पानी के साथ ऐसा क्यों नहीं होता? अगर आपको इन सभी के जवाब चाहिए तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। अगर आप चैनल पर नए हैं और ऐसी ही अमेजिंग वीडियो का लुत्फ उठाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि ऐसी ही वीडियो मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। आपने आम, पीपल, बबूल न जाने कितने ही तरह के पेड़ पौधे को देखा होगा, पर क्या आपने कभी ऐसे पेड़ या पौधे को देखा है जिसकी शक्ल इंसान से मिलती है? अगर नहीं तो तो चलिए मिला देते हैं। इस पौधे या पेड़ का नाम है मैंड्रक। यह सिर्फ अफ्रीका में पाया जाता है। जब इसको चोट पहुंचाई जाती है या उखाड़ा जाता है तो इसमें बच्चे के रोने की आवाज निकलती है। इसे एक फेमस हॉलीवुड फिल्म हैरी पॉटर में भी दिखाया गया है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि साइकिल को यूज तो बहुत से लोग करते हैं, कोई अपने शौक के लिए, कोई एक्सरसाइज के लिए। पर क्या आपने दुनिया की पहली साइकिल को देखा है? अगर नहीं तो यह है वह साइकिल जिसे सबसे पहले बनाया गया था। इस साइकिल में पेडल नहीं होते थे, इसे पैरों से ही चलाया जाता था। 1817 में जर्मनी के बेरन फोन डेविस नाम के व्यक्ति ने इसे बनाया था। अपने जिंदगी में कभी ना कभी दूध को गर्म किया ही होगा, पर आपने सोचा है कि दूध गर्म करने पर वह ओवरफ्लो या बाहर क्यों निकल जाता है, जबकि पानी के साथ ऐसा नहीं होता? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि पानी एक सामान्य तरल है, उसमें कोई अन्य ठोस पदार्थ नहीं होता है। बस गर्म करने पर वह जलवाष्प में बदल जाता है, जबकि दूध में वसा, कोलाइड और प्रोटीन और लैक्टोज होता है, जिसे गर्म करने पर प्रोटीन एक सतह के रूप में दूध के ऊपर तैरने लगता है और दूध का जलवाष्प इस सतह के नीचे फंस जाता है, जो इस सतह को ऊपर की ओर धकेलता है, जिस कारण दूध ओवरफ्लो हो जाता है, जबकि पानी के केस में ऐसा नहीं होता। तो दोस्तों, आज की वीडियो आपको कैसी लगी अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।